फार्म के बीच एक प्यारा सा बेबी पीले रंग के कपड़ों में एक नन्ही सी बकरी के साथ चल रहा था। उसके हाथ में एक चमकता हुआ लाल सेब था। बेबी ने आहिस्ता से हाथ आगे बढ़ाया और सेब बकरी को ऑफर किया। बकरी ने पहले सेब को सूंघा, फिर खुशी से चबाना शुरू कर दिया। बेबी खुशी से तालियां बजाने लगा। थोड़ी देर बाद बेबी धीरे धीरे मुर्गियों की तरफ चल पड़ा। उसके हाथ में मकई का छोटा सा भुट्टा था। मुर्गियां इधर उधर फुदक रही थीं। बेबी ने झुककर मकई उनके सामने रखी। मुर्गियां खुशी से चुगने लगीं। बेबी जोर से हंस पड़ा, क्योंकि उसे शेयर करना बहुत अच्छा लग रहा था। फिर बेबी एक दरख्त के पास गया जहां एक प्यारा सा खरगोश बैठा था। बेबी ने गाजर को आहिस्ता से आगे बढ़ाया। खरगोश ने पहले अपनी नाक हिलाई, फिर गाजर को सूंघा। थोड़ी देर बाद खरगोश ने गाजर खाना शुरू कर दिया। बेबी खामोशी से बैठकर उसे देखता रहा और उसके चेहरे पर प्यारी सी मुस्कान थी। अब बेबी बड़ी सी गाय के पास पहुंचा। उसके पास फलों से भरी टोकरी थी। बेबी ने एक केला निकाला और प्यार से छीलना शुरू किया। गाय ने अपना सर झुका दिया। बेबी ने केला गाय को दिया और गाय खुशी से खाने लगी। बेबी ने प्यार से गाय के गाल पर हाथ फेरा। दरख्त के नीचे बैठकर बेबी ने अपनी टोकरी को ठीक से सजाया। इसी दौरान एक प्यारी सी बत्तख चलती हुई बेबी के पास आ गई। बेबी ने रोटी का छोटा सा टुकड़ा बत्तख को दिया। बत्तख ने खुशी से रोटी खाई और हल्की सी आवाज निकाली। बेबी का चेहरा और भी रोशन हो गया। उसके बाद बेबी भेड़ के पास गया। उसके हाथ में ताज़ी और हरी घास थी। बेबी ने घास भेड़ को दी। भेड़ ने प्यार से अपना सर बेबी से रब किया। बेबी जोर से हंस पड़ा, क्योंकि उसे दोस्ती और प्यार बहुत पसंद था। बेबी ने फिर एक छोटी सी बाल्टी में फल धोना शुरू किया। पानी में लहरें बन रही थीं। उसने साफ सेब एक छोटे पोनी को दिया। पोनी में खुशी से सेब खाया और बेबी ने उसकी गर्दन पर नरमी से हाथ फेरा। पोनी को साफ सुथरा रहना पसंद था और साफ सुथरा खाना पसंद था। बेबी ने परिंदों के लिए दाने बोल में डाले। थोड़ी ही देर में रंग बिरंगे परिंदे उड़कर नीचे आ गए। सब मिलकर खाने लगे। बेबी ने हल्की सी ताली बजाई और खुशी से उन्हें देखता रहा। फिर बेबी के पास एक नन्ही सी गिलहरी आ गई, जो कि बहुत क्यूट थी। बेबी ने गिलहरी के साथ बेरीज शेयर की। गिलहरी ने खुशी से बेरीज खाईं और फिर बेबी की गोद में आ बैठी। बेबी हंसने लगा और उसका दिल खुशी से भर गया। अब बेबी के पास खाली टोकरी थी, लेकिन उसका दिल खुशी, प्यार और सुकून से भरा हुआ था। उसे अंदर से बहुत अच्छा महसूस हो रहा था, क्योंकि उसने आज सब जानवरों के साथ मेहरबानी और शेयर करना सीखा था। सब जानवर दोस्ती और भरोसे के साथ बेबी के गिर्द जमा हो गए। बेबी ने आहिस्ता आहिस्ता सबको पानी पिलाया और खुद बहुत सब्र के साथ इंतज़ार करता रहा। उसने मुस्कुराकर जानवरों को समझाया कि बारी बारी लाइन में खड़े होना अच्छी आदत होती है। सब जानवर सीधी लाइन में खड़े हो गए। फिर एक एक करके सबने पानी पिया और अपना खाना लिया। फार्म का माहौल बहुत पुरसुकून हो गया। बेबी ने प्यार से बकरी को गले लगाया। इसी दौरान एक छोटा सा चूजा फिसलकर गिर गया। बेबी ने फौरन आहिस्ता से उसे उठाया और सीधा खड़ा कर दिया। चूजा खुशी से चूं चूं करने लगा। बेबी के चेहरे पर इत्मीनान था। अब शाम होने लगी थी और फार्म पर हल्की हल्की खामोशी छाने लगी। बेबी ने सब जानवरों को प्यार से हाथ हिलाकर अलविदा कहा। जानवर भी अपनी अपनी प्यारी अदाओं से गुड बाय कहने लगे। कोई पर फैला रहा था और कोई हाथ हिला रहा था। बेबी घर की तरफ चल पड़ा। उसके चेहरे पर सुकून और खुशी साफ नजर आ रही थी। सूरज धीरे धीरे गुरूब हो रहा था और आसमान नारंगी रंग में रंगता जा रहा था। चलते चलते उसने एक बार पीछे मुड़कर सबको प्यार भरी मुस्कान दी। सब जानवर बेबी को घर जाते देख रहे थे और थोड़े थोड़े उदास भी थे। घर पर अम्मी दरवाज़ा खोलकर खड़ी थीं। बेबी ने खाली टोकरी फ़ख्र से अम्मी को दिखाई और बताया कि उसने सारी टोकरी जानवरों में तकसीम कर दी। अम्मी ने बेबी को गले लगा लिया और उसकी तारीफ़ की। बेबी बहुत खुश था। इस कहानी से हमें ये सबक मिलता है कि शेयर करना,
प्यार दिखाना और सब्र रखना अच्छे मैनर्स हैं। जो बच्चे दूसरों का ख्याल रखते हैं वो हमेशा सबके दिल में रह जाते हैं। स्प्रे